والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول الأرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العظيم برادران اسلام سورہ زمر جو کہ قرآن مجید کی 39ویں سورت ہے اور اس میں 8 رکوع ہیں آج انشاءاللہ تعالی ہم اس کا آخری رکوع جہاں پہ قرآن مجید کی یہ سورت ختم ہوگی وہ پڑھنے کا شرف حاصل کریں گے آخری رکوع میں رب العالمین قیامت کا ذکر فرما رہا ہے وہ نقشہ اللہ تعالیٰ کھینچ رہا ہے کہ جب قیامت آئے گی تو اس وقت کیا معاملہ ہوگا تو اس کو اللہ پاک نے بیان فرمایا ہے تو وسیق الذین کا وسیقہ ہوتا ہے کسی کو ہاک کا جیسے پاکستان میں پولیس نہیں ہوتے ڈنڈا پکڑا ہوتا ہے اور آگے مجرم چل رہے ہوتے ہیں تو اس کو وسیق الذین کفر اور جو کافر ہیں ان کو ہانکتے ہوئے بڑے گرجدار آواز میں جو فرشتے ہیں وسیقہ سیقہ من ہانکے جائیں گے یعنی ان کو دھکیلا جائے گا ان کو زبردستی کہا جائے گا کہ چلو آگے الذین کفر وہ لوگ جو کافر ہیں کدھر جائیں گے ان کو کدھر لے جایا جائے گا الی جہنم جہنم کی طرف زمرہ زمر کہتے ہیں گروہ کو ایک ایک بندہ نہیں اکٹھے جتھے کا جتھا جیسے وہ پاکستان میں بٹھیاں ہوتی ہیں تو وہ لکڑی جب ڈالتی ہیں نا عورتیں گھروں میں ڈالتے ہیں تو ایک ایک لکڑی ڈالتے ہیں لیکن جو وہاں پر وہ دانے بھنے جاتے ہیں تو وہ پھر ایسے اکٹھے جو ہیں وہ ڈال دیے جاتے ہیں تو جہنمیوں کو جہنم میں زمرہ زمر کا معنی گروہ سورت کا نام بھی کیا ہے زمر زمر کا معنی کیا ہے گروہ جماعت گروپ تو ان کو گروہ در گروہ جو ہے وہ جہنم کی طرف ہانکا جائے گا دھکیلا جائے گا زبردستی لے جایا جائے گا ان کو دھکے مار کر جو ہے ان کو جو ہے وہ لے جایا جائے گا یہ ان کا معاملہ ہوگا اور چونکہ جہنم کی طرف جا رہے ہیں تو کوئی عزت کوئی رسپیکٹ ان کو نہیں ہوگی بلکہ ان کو لے جایا جائے گا لفظ یہی ہے لیکن جب آگے ایمان والوں کے لیے تو اس کے یعنی ایک تو ہے کہ یہاں پر وہ ہانکے جانا لے جایا جانا آگے فرمایا کہ جب وہ جائیں گے حتیٰ کا معنی یہاں تک کہ اذا جاؤہا جب آئیں گے وہ جب وہ آئیں گے وہ اس جہنم کے دروازے پر تو کیا ہوگا فتحت فتح سے نکلا فتح کا مطلب اصل میں کھولنا تو فتحت کھول دیے جائیں گے ابوابہا ابواب باب کی جمع دروازے کھول دیے جائیں گے جہنم کے سات دروازے ہیں تو وہ دروازے کھول دیے جائیں گے پہلے جو ڈور ہے وہ لاک ہوگا بند ہوگا جہنم کی طرف جائیں گے تو وہ پھر دروازے جو ہیں وہ ان کے کھول دیے جائیں گے وقالا اور کہیں گے لہم ان کے لیے جہنمیوں کے لیے کہیں کون کہیں گے خزاناتوا کہتے ہیں خازن کا مطلب سنا ہوگا خازن جو خزانچی ہوتا ہے جو
तो असल में इसका मतलब निगरान होता है असल माना, निगरान निगेबान। तो वो जो दारोगे हैं, जो जहन्नुम के जो दारोगे हैं, वो कहेंगे उनको, जन्मियों को कहेंगे, उस वक्त जब जन्मी जो है वो उनको संगल डले होंगे, 70 गज के लंबे संगल होंगे, उनके गलों में तौक होंगे, जैसा कि मुख्तलिफ मकामात पर कुरान में सूरह हाक़ा में आप पढ़ेंगे, तो वो गले में तौक डाले होंगे, बेड़ियाँ होंगी, और उनको जो है वो जो फरिश्ते हैं जहन्नम के, उनको ले जा रहे होंगे, लोग देख रहे होंगे कि ये जन्मी जहन्नम की तरफ जा रहे हैं। उस मौके पर जो दारोगा होगा जहन्नम के दरवाजे के, जो निगेबान होंगे, वो उनको उस वक्त कहेगा, ये जुमला है, उस वक्त उनको कहेगा आपके सामने, अलम या अतिकुम रुसुलुम मिनकुम, अलिफ जबर आया ना आखिर में, क्या लम नहीं, क्या नहीं, या अतिकुम आए तुम्हारे पास, रुसुलन रसूल, वो सवाल करेंगे कि तुम्हारे पास रसूल नहीं आए थे, मतलब तुम्हारे पास कोई मैसेज, कोई पैगाम नहीं पहुंचा था तुम्हारे पास, मिनकुम यानी तुम्हारे में से कोई रसूल नहीं आए थे, डराने वाले नहीं आए थे कि ये होना है। तो उस वक्त दुनिया में जब थे तो तुम्हें किसी ने बताया नहीं था कि ये जहन्नम है, ये आखरत में जो है वो सजा होगी, ये आग बड़ी जो है वो जला देने वाली आग है, अभी तुम जहन्नम में जा रहे हो, दुनिया में किसी ने बताया नहीं था, तुम्हारे पास रसूल नहीं आए थे। आगे क्या थे, यतलूना अलैकुम आयाति रब्बिकुम, पढ़ते थे वो अलैकुम तुम्हारे ऊपर आयात आयते रब्बिकुम, तुम्हारे रब की आयते तुम्हें तिलावत नहीं करके सुनाते थे, क्या रसूल नहीं आए थे तुम्हारे पास जो तुम्हें डराते पढ़ के सुनाते कुरान, वह युम से रूनकुम और तुम्हें डराते, नजीर डराने वाला, और तुम्हें डराते, जो डराते थे वो किससे डराते थे, लिका लिका मुलाकात, सुना होगा आपने लफ्ज मुलाकात, लिका यौमिकुम हाजा, इस दिन के मिलने से डराते नहीं थे तुम्हारी कि तुम्हारा ये दिन आएगा, मुलाकात होगी इस दिन, ये जो कयामत का दिन है, क्या लिका मुलाकात, क्या इस मुलाकात के बारे में कि तुम हमेशा नहीं रहना तुमने दुनिया में, डेथ होनी है, मौत आनी है, बुढ़ापा आया है, कब्र में जाना है, फिर कब्र से उठाए जाओगे, जन्नत है, जहन्नुम है, क्या तुम्हें रसूल ने डराया नहीं था इस दिन खास तौर पर कयामत के दिन के बारे में। और बुजुर्ग फरमाते हैं कि कयामत का जो अकीदा है ना, आखिरत का अकीदा, जितना ये ज्यादा मजबूत होता जाएगा अल्लाह पर भी और दीगर मामलात पर भी उतना ज्यादा मजबूत होता चला जाएगा, लेकिन इस पे डाउट आएगा तो फिर अल्लाह की बात मानने में भी जो है वो शक पैदा हो जाएगा, रसूलों की बात, लेकिन आखिरत, इसलिए कुरान मजीद ने आप देखेंगे कि सूरतों में बार बार ये बताया ताकि याद यानी हो जाए, लिका मुलाकात से यौम दिन कुम तुम्हारे इस दिन के हाजा यानी तुम्हें इस दिन के मिलने से डराते थे, कालू वो अब जन्मी बोलेंगे, कालू काला हो तो एक बंदा, कालू जमा होगी वो जो सारे हैं वो कालू वो बोलेंगे, कहेंगे क्या कहेंगे, बला बला का माना यकीनन, हाँ मानते हैं आया था हमारे पास, क्यों नहीं, बला का माना क्यों नहीं यानी आया था, वो एडमिट करेंगे कि दुनिया में हम तक मैसेज पहुंच गया था, हम तक अल्लाह का कलाम पहुंच गया था, मुझे हमें बताया गया था कि कयामत का दिन आने वाला है, उस दिन मुलाकात होगी, हम मिलेंगे, जैसे दुनिया में इकट्ठे बैठे हैं कयामत के दिन भी ऐसे इकट्ठे बैठेंगे, वलाकिन हक्कत कलिमतुल अज़ाबी अलल काफिर, वो बला कहेंगे, लेकिन अब क्या होगा, वाव का माना और, लाकिन लेकिन जो आप उर्दू में कहते हैं लाकिन वही, और लेकिन हक्कत साबित हुई, हक्कत होता पूरा हो जाना, ओके ना, हक हो गया तो साबित हो जाए, कलिमतु बात, कलिमा का माना क्या है असल में, बात, अल अज़ाब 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 की बात साबित हुई, अलल काफिर, अब कयामत दिन बला कहने से फर्क, कयामत के दिन एडमिट करने से फर्क नहीं पड़ता, एडमिट करना था तो दुनिया में करते, चेंज करते अपने आप को, कुरान सुनने के बाद अपनी जिंदगी को बदलते, ईमान लाते, अमल पैदा करते और फिर नेकी की तरफ लग जाते, मुश्किल आती तो उसको फेस करते, जबर करते, कंट्रोल करते, अपनी जो ख्वाहिशात हैं उन पर काबू करते, तो दूसरी तरफ वो जो बाबा साहब फरमाते ना कि रुकी सुखी खा फरीदा, ठंडा पानी पी ही, ना वेख पराई चौपड़ी ते ना ललचावे जी, अब ये वो मामला है किसको वो कंट्रोल करते काबू करते, तो फरमाया कि उन पर अब अज़ाब जो है वो साबित हो गया। अब आगे सुनिए, कीला कहा जाएगा, अब किस मौके सारे जन्मी दरवाजे पर पहुंच गए, जन्म का दरवाजा खोल दिया गया, उनको आग नजर आ रही है, वहां पर पहाड़ है आग के और सांप है, बिच्छू है, रेशा है, पीप है, वो जन्म जो नक्शा खींचा गया,
कीला, उस मौके पर उनको कहा, ये जुमला उस वक्त कहा जाएगा कीला, कीला दुखुलू, दाखिल हो जाओ। अब उनको कहा जाएगा दाखिल हो जाओ, अब यहाँ एंटर हो, कहाँ दाखिल हो जाओ, अब वाबा दरवाजों में जहन्नम, जहन्नम के दरवाजों में अब दाखिल हो जाओ। अब ये जुमला अगर दिल के बंदे कानों से सुने, खालिदीना फीहा, और इसमें एक नहीं, सजा दुनिया में जेल होती है तो उम्र कैद भी हो तो 12 साल 13 साल 25 साल, या कोई कत्ल का केस भी हो तो 25 साल उम्र कैद के बाद जो है वो, या फिर पाकिस्तान या इस्लामी मुल्कों में सजाए मौत है, एक दफा मौत आ गई किस्सा खत्म हो गया, लेकिन यहाँ जो सजा है कहा जाएगा कि खालिदीना फीहा, हमेशा के लिए इसमें दाखिल हो जाओ। अब एंटर हुए हो लेकिन इसमें से निकलने का अब चांस भी नहीं है, तुम्हें बुढ़ा मौत भी नहीं आनी, स्टेट भी तुम्हारी यही रहेगी, हालत भी यही रहेगी। एक दफा आग जैसे सूरह साफात में पढ़िए, खोलता हुआ पानी आएगा, और फिर स्किन भी कुरान मजीद में आता है कि स्किन चेंज होगी बार बार, अजाब होगा, वो जो एक दफा अजाब आएगा, ये नहीं है कि दुनिया की जेलों में पुलिस ने मारा तो क्या हो जाती है, जेल में डेथ हो जाती है, यहाँ वो डेथ वाला तो मामला होना ही नहीं है, मौत आनी ही नहीं है, वो मुसलसल अजाब, और फिर वो एक साल नहीं, दो साल नहीं, बल्कि हमेशा हमेशा के लिए अनलिमिटेड, कहते हैं ना इंडेफिनिट स्टे हो गया, वो फिर जहन्नुम का जो इंडेफिनिट स्टे हो गया और उसमें कोई ना निकाल सकेगा ना कोई जो है वो मौत आएगी, तो ये मामला है। यहाँ बंदे को बीमारी हो, कोई परेशानी हो, तकलीफ हो, तो बाज़ बंदा बेसब्रा हो के कहते तो मारी जावा चंगा, और यही जुमला वो जहन्नमी भी कहेंगे, आगे आप पढ़ेंगे तो वो जहन्नमी भी कहेंगे कि मौला इससे तो बेहतर है कि हमें मौत आ जाए। अल्लाह फरमाता नहीं, वो जो मौत आ गई वो आ गई, अब दोबारा मौत नहीं आ गई। तो ये बड़ा जो है वो कहा कि दाखिल हो जाओ, खालिदीन फिया, हमेशा के लिए। अब आगे कुरान मजीद जुमला कहता है, ये सुनिए जरा गौर से, फबेसा, फाकमना पास, बेसा बुरा, कितना बुरा है, मसवा, मसवा कहते हैं ठिकाना, स्टे जो अपार्टमेंट है या ठिकाना जहां पे ठहरना, अल मुतकब्बिरीन, ये आप गौर कीजिएगा, मैं जब कुरान पाक का दर्स दे रहा हूं, एक है कि बंदा गुनाहगार हो, कभी गलती से गुनाह हो गया, शैतान ने वरगलाया, जवानी थी, कोई गलत कर बैठा, कोई जो है वो ऐसा हुआ कि नफ्स गालिब आ गया, होश ही ना रहा, कोई दोस्तों ने कहीं कहा शराब, ये बंदा गुनाहगार है लेकिन अंदर से क्या कर रहा है, डर रहा है, डरता है। यहां कुरान मजीद देखिए क्या लफ्ज इस्तेमाल कर रहा है, अल मुतकब्बिरीन, मुतकब्बिरीन यानी जहन्नम में जो जा रहे हैं वो आम छोटे मोटे गुनाहगार नहीं है कि कभी गुनाह किया और फिर तौबा कर ली, अल्लाह उनके बख्शने के बड़े जरिए हैं। मैंने कल दर्स दिया तो मौला अली का, अभी रमजान शरीफ आ रहा है, अब रजब है, शाबान के बाद माह रमजान है, तो हजरत मौला अली फरमाते हैं अगर अल्लाह ताला ने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को ना बख्शना होता तो माह रमजान देता ही ना। तो जो माह रमजान दिया ना इस उम्मत को, तो ये उसका इरादा है अल्लाह ताला का कि इसको, इनको बख्शा जाए, इनको माफ कर दिया जाए। लेकिन आप कुरान देखिए लफ्ज क्या इस्तेमाल किया, अल मुतकब्बिरीन, जेड़ा वो आदमी जो गुनाह भी करता है फिर उस पर सीना तान रहा, डट जाता है, कहता ठीक है कर लो जो कुछ करना, देखा जाएगा, दौलत मेरे पास है, मेरे बेटे हैं, मेरा बैंक बैलेंस है, मेरे पास माल है, और उसको कोई मरने की फिक्र ही नहीं है। अब वो मुतकब्बिर आदमी हो गया तो जहन्नुम में वो जो जाएंगे वो कौन जाएंगे, मुतकब्बिर आदमी। और फिर सूरह अगर आप वाकया पढ़े ना, वहां पर बड़ी अजीब बात है, सूरह वाकया में अल्लाह ताला फरमाता है, ये यानी जो कुरान मजीद का मैं तालिब इल्म मैंने समझा कि ये नहीं है कि बाज़ हज़रात डराते भी हैं, छोटी मोटी को गलती तो मतलब जहन्नम में जल जाएगा, और वो बंदा जो है जहन्नम में जाना वो बदबख्त आदमी होगा जिसने अल्लाह की रहमत से मुंह मोड़ लिया, जिस बंदे ने दुनिया में नेक काम किया ही कोई नहीं है, मखलूक खुदा की भलाई नहीं की है, और फिर यहां मुतकब्बिर आदमी जैसे फिरौन है, नमरूद है, मुतकब्बिर आदमी तकब्बुर, तो इसलिए तकब्बुर इतना बड़ा जुर्म है, गुनाह है, कि दुनिया में जो पहला जमीन पर जुर्म हुआ क्या हुआ, तकब्बुर हुआ ना। फिरौन ने क्या कहा था, उस शैतान ने क्या कहा था, आदम अलैहि सलाम ने कहा सजदा कर, अना खैरु मिन्नु खलक्तनी मिन नार खलक्तहु मिन तीन, तो तकब्बुर पहला जो जुर्म दुनिया में शुरू हुआ वो तकब्बुर से हुआ। तो यहां पर आप देख लीजिए कि अल्लाह ताला फरमाता है कि वो मुतकब्बिर होंगे और जो है वो उनको अजाब जो है वो दिया जाएगा। अब आप देखिए कि यहाँ सूरह वाकया के अंदर अल्लाह ताला अजाब का जिक्र कर रहा है, और उसमें मैं पढ़ कर देता हूं कि वहां पर अल्लाह ताला फरमाता है, ये नहीं कि हम जो है वो जहन्नम जो है वो आएगा और मौत आएगी। अक्सर मैं दर्स भी देता हूं कि बाज हमारे मुबल्लिगीन मौत से इतना डराते हैं कि मरने को दिल ही नहीं करता। एक रुख तो ये है
लेकिन दूसरा रुख जो अल्लाह वालों का है वो मौत का इंतजार करते हैं कि जो नेमतें मिलनी है वो तो मरने के बाद मिलनी है।